ये छोटे छोटे दो स्पीकर है एफएनडी कंपनी का 50 वाट का दो स्पीकर है। इसको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, कनेक्शन देख सकते हो, एक के साथ एक कनेक्ट कर दिया तो इसका साउंड सुनते हैं। और ये रहा बेस ट्यूब का एम्प है, मोनो एम्प है, इसको तो साउंड सुनते हैं। साउंड क्लियर नहीं आ रहा है तो प्रॉब्लम है इसमें, इस स्पीकर के साथ प्रॉब्लम आ रहा है। और दूसरा स्पीकर लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा साउंड देगा। इससे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना।